भी परेशान है बारिश, धूल या पर्यावरण की एलर्जी से, खांसी, नाक बंद होना और आंखों में खुजली जैसी समस्याओं से? अब और नहीं, क्योंकि त्रयी एलेग्रा कैप्सूल लाया है आपके लिए एक सुरक्षित और प्रभावी समाधान। इसमें शुंठी, पिपली, तालिस पत्र और बहेड़ा जैसी शक्तिशाली जड़ी बूटियों का मिश्रण है जो आपकी एलर्जी की समस्याओं को ठीक कर सकता है। हमारे पेशेंट के अनुसार यह एक सशक्त और प्राकृतिक उपाय है जो आपको अपनी एलर्जी से राहत दिलाता है। आज ही अपनी एलर्जी के खिलाफ बेहतरीन शुरुआत करें। त्रयी एलेग्रा कैप्सूल, आपकी समस्या और हमारा समाधान।